अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज आप लोगों के लिए काली खांसी को दूर करने के लिए एक ज़बरदस्त रेमेडी लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि मेरी बाकी रेमेडीज़ और टिप्स की तरह ये रेमेडी भी आप लोगों को पसंद आएगी। चलिए देखते हैं कि आज की रेमेडी क्या है। आज की रेमेडी के लिए हमें चाहिए हल्दी की गांठें। जो आपको फ्रेश हल्दी मिलती है वो ले लीजिए और उसको आग के ऊपर भून लें, और जब वो बिल्कुल ड्राई सी हो जाए, भुन जाए, तो उसको आपने सफ़ूफ बनाकर किसी बोतल के अंदर रख लेना है। इस सफ़ूफ को या इस पाउडर को आपने हर रोज़ सुबह और शाम 3-3 माशा मुसलसल इस्तेमाल करना है। कुछ ही दिनों के बाद आप देखेंगे कि आपकी काली खांसी ख़त्म हो चुकी है। कहती हूँ कि मेरी बाकी रेमेडीज़ की तरह मेरी आज की आसान सी रेमेडी और टिप आप लोगों को पसंद आई होगी। मेरी इसी तरह की आसान सी रेमेडीज़ और टिप्स को हासिल करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोज़ को लाइक और शेयर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।